सर्दी खांसी बंद नाक से परेशान हो, कोई तो बचाओ मुझे। जब दवा नहीं तो रसोई के सुपर हीरो आते हैं। नमस्ते, मैं हूँ तुलसी। मुझे ऐसे लो, 5 से 6 पत्ते पानी में उबालो, थोड़ा शहद मिलाओ और दिन में 2 बार पियो। मैं हूँ अदरक। मैं कल बाले को गा रखता हूँ, एक छोटा टुकड़ा कूटो, चाय में डाल चबाओ, सर्दी को जड़ से हिलाकर रख दूंगा। मैं छोटी जरूर हूँ पर असर मेरा बड़ा है। बस 1 से 2 चुटकी शहद में मिलाकर खाओ या काढ़े में डाल दो, तुरंत राहत महसूस होगी। मैं हूँ हल्दी। मैं इन्फेक्शन से लड़ती हूँ और शरीर को अलम दूध में आधा चम्मच दी मिलाकर पियो और आराम से सो जाओ। मैं हूँ लौंग। मैं खांसी को शांत करती हूँ और 2 लौंग चूसो या हमें काढ़े में डाल दो, आराम ही आराम मिलेगा। 1 कप पानी में डालो 5 से तुलसी के पत्ते, 2 लौंग और चुटकी भर काली मिर्च मिलाओ, फिर थोड़ा शहद मिलाओ और गरम गरम पी जाओ। Don't forget to like and subscribe to our channel. Show us some love. Thanks for watching. See you next time.